नमस्कार, मरुधर बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दीपिका जांगड़। खबर कल्याणपुर से है, जहां जिले के स्टे ग्रामीण क्षेत्र में सड़कों की हालत बदतर हो गई है। आगुलाई से मारपुरा सड़क मार्ग पूरी तरह से टूटकर कंक्रीट में बिखर चुका है। टूटे सड़क मार्ग में बड़े बड़े गड्ढे भी हो चुके हैं। इससे वाहनों में संतुलन बिगड़ पर हादसों की आशंका ज्यादा बढ़ गई है। आगुलाई से कोरना होते हुए मारपुर तक 30 किलोमीटर सड़क पूरी तरह से टूटी हुई है। इसी के साथ ही बरसात के मौसम में यह हाल बदहाल हो जाता है। गौरतलब है कि आगुलाई से मारपुरा सड़क मार्ग बाड़मेर जोधपुर शेर सटे हुए हैं। इस क्षेत्र में कोरना मंडली बागवास होते हुए बालोतरा और पर आलिया मूल की ढाणी होते हुए कल्याणपुरा मंडली होते हुए मां नागनेचा माता मंदिर कोरना से डोली दवा तक यह सड़क मार्ग पूरा जुड़ा हुआ है। और इसी के साथ ही यहाँ की जो हालत है वो बहुत ज्यादा बदतर नजर आती है। वहीं सड़क मार्ग से केरू व बडली की पत्थर गाड़ियों में यहीं से गुजरते हैं। इस रास्ते की हालत को देखते हुए वाहन चालकों को कठिन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ग्रामीण अजीत स्टार ने बताया कि 30 किलोमीटर के सफर में 3 घंटे से ज्यादा समय लग जाता है। तो इन 3 घंटों में मात्र 30 किलोमीटर का सफर तय किया जाता है, तो वाहन चालकों को काफी परेशानी उठानी पड़ती है। फिलहाल इस खास खबर में इतना ही, और तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए मरुधर बुलेटिन। नमस्कार।